another vlog. And as usual, today is Sunday और हम लोग आए हुए अपने संडे राइड पे. आई एम राइडिंग द माइटी ZX6R. तो आज का सीन ऐसा है कि हमारे पास आज 4 सुपर बाइक है. एक निंजा ZX6R, Cbr 650R, Cbr 650F एंड Z900. तो हम लोग बस ऐसे ही गेड़ी मारने के लिए निकले हुए हैं. संडे दोपहर 2 बज रहा है अभी. एंड वी आर हेडिंग बैक टूवर्ड्स आवर होम. So I think I will not talk too much today. Only this, enjoy the ride, enjoy the sound and all, and that's it. अभी तक 2089 किलोमीटर्स चल चुका है. ये रहा Z900 नया वाला. और मुझे बहुत सारा रिक्वेस्ट मिलता है यार कि Cbr 650F और 6R का रेस लगाओ, कंपटीशन लगाओ, ये लगाओ वो लगाओ. जैसा हाईवे में रेस लगाना आई थिंक बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि ये सब हाईवे रेस लगाने के लिए नहीं है. लंबा लॉन्ग पैथ चाहिए हाईवे, मतलब लॉन्ग पैथ खुला पूरा एकदम सुनसान हाईवे चाहिए रेस वगैरह लगाने के लिए. यहाँ पे 2 मिनट बाद ये गड्ढा के बाद लोग आते जाते रहते हैं. तो आई थिंक इट्स नॉट सेफ टू डू दैट काइंड ऑफ स्टफ ओवर हियर. आई होप यू कैन अंडरस्टैंड. हाँ, बात रहा एग्जॉस्ट नोट ये वो तो यूँ ही मतलब सुनाई देता है ना. अगर रनिंग में भी है हम लोग तो एग्जॉस्ट नोट तो आ ही रहा है, तो एंजॉय करो ना यार, इसमें क्या है. और बाकी इसके अलावा कुछ भी हो, रिक्वेस्ट हो, क्वेरी हो,
comment down below. I will try to give my level best to reply as fast as I can. Okay. और मेरा भी सुपर बाइक का प्लानिंग चल रहा है, बात चल रहा है, बहुत जल्दी आएगा, इतना तो मैं गारंटी देता हूँ, लेकिन कब श्योरली लूँगा ये नहीं पता मेरे को। तो चलो बहुत हो गया बातचीत, अब थोड़ा सा राइडिंग करते हैं फिर से। इंजन भी गर्म हो गया है, फैन चालू हो गया है, अब इसको भगाना पड़ेगा। क्या नाम है बताओ? विकास ब्लॉग। डू सब्सक्राइब मी और भाई को भी सपोर्ट करो, हम लोग को सपोर्ट करो, हम लोग और भी अच्छा अच्छा कंटेंट लाएगा। ओके, क्या नाम बताया तुम अपना?
सिन्हा उसका चैनल है। और तुम्हारा नाम क्या है? विकास ब्लॉग। ओके। सो गाइस करो मस्ती करो, भाई भी मचाता है, हम भी मचाएंगे, जो नहीं नचते उसको भी नचाएंगे। ठीक है। चलो बाय। बाय। ओए